200 ग्राम भिंडी लेंगे। अच्छे से वॉश कीजिए, अच्छे से ड्राई करके लेना है। दो हिस्सों में कट करना है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच मिर्च पाउडर, 2 चम्मच बेसन, 1 चम्मच राइस फ्लोर, टेस्ट के हिसाब से नमक डालना है, थोड़ा नींबू का रस। अच्छी तरह से मिक्स करना है, थोड़ा पानी डाल के मिक्स करना है अच्छी तरह से। फ्राई करने के लिए ऑयल लेना है।